ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਖੁਰਾਲਗੜ੍ਹ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਸੀਐਮ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜੀ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਵਿਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਸਮਾਗਮ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਹੈ, ਅਤੇ ਆਓ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ। ਜੋ ਸੰਦੇਸ਼ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਮਾਨਵਤਾ ਦਾ ਹੀ ਹੈ। ਸਰਬੱਤ ਦੇ ਭਲੇ ਦੀ, ਸਰਬੱਤ ਦੀ ਖੈਰ ਮੰਗਦੀ ਸਾਡੀ ਬਾਣੀ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪੀਰ ਫਕੀਰ ਸੰਤ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਾ ਅਤੇ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦਾ ਹੀ ਪੈਗਾਮ ਦਿੱਤਾ। ਐਸੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਮਾਂ ਵਿਚਰੇ ਹੋਣਗੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਜੋ ਖਾਲਸਾ ਦਿਵਸ ਦੀ ਸਾਜਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ, ਖਾਲਸੇ ਦੀ ਸਾਜਨਾ ਕੀਤੀ ਸ਼੍ਰੀ ਆਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ, ਉਹ ਵੀ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੜਨ ਲਈ ਅਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਲੜਨ ਲਈ। ਸੋ ਅੱਜ ਵੀ ਜੇ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਗਰੀਬ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਗਰੀਬੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਹਜੇ ਅਲਾਮਤ ਬਣ ਕੇ ਸਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਪਈ ਹੋਈ ਹੈ। 75 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਇਆਂ ਨੂੰ, ਪਰ ਅਨਪੜ੍ਹਤਾ, ਗਰੀਬੀ, ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ, ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਲਾਮਤਾਂ ਸਾਡੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ। ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਯਕੀਨ ਕੀਤਾ ਪਹਿਲਾਂ, ਪਰ ਨਹੀਂ ਪੂਰੇ ਉਤਰੇ। ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਇਸ ਸਟੇਜ 'ਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਧਾਰਮਿਕ ਸਟੇਜ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਂਝੀਵਾਲਤਾ ਦੀ ਸਟੇਜ ਹੈ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਟੀਕਾ ਟਿੱਪਣੀ ਨਹੀਂ ਕਰੂੰਗਾ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਕੋਈ ਨਿੰਦਿਆ ਚੁਗਲੀ ਨਹੀਂ ਕਰੂੰਗਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਉਸ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੀੜੇ ਜਾਂਦੇ ਰਹੇ। ਉਮੀਦਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ, ਪਰ ਉਮੀਦਾਂ ਟੁੱਟਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ। ਨਾ ਸਕੂਲ ਬਣਿਆ ਕੋਈ, ਨਾ ਹਸਪਤਾਲ ਬਣਿਆ ਕੋਈ, ਨਾ ਸੜਕ ਬਣੀ ਕੋਈ, ਨਾ ਕੋਈ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਆਇਆ, ਨਾ ਕੋਈ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਲਾਈਆਂ, ਅਤੇ ਕਿਸਮਤ 'ਤੇ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਸਮਤ ਹੈ। ਬਲਕਿ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਮਾਰਕੀਟ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰੀ ਹਸਪਤਾਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੰਨਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਕਰ ਦਾਂਗੇ ਕਿ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਾਊਗਾ ਇਲਾਜ ਕਰਾਉਣ, ਡਰਨ ਲੱਗ ਜਾਣਗੇ ਲੋਕ ਸਰਕਾਰੀ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਤੋਂ, ਫਿਰ ਉਹ ਮਜਬੂਰੀ ਬਸ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਣਾ ਪਊਗਾ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਵਾਲਿਆਂ ਕੋਲ। ਅਤੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਸੀ ਵੀ ਫਿਰ ਜਿੰਨੇ ਅਸੀਂ ਭੇਜਾਂਗੇ ਉਹ 'ਚੋਂ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਇੰਨਾ ਪੈਸਾ, ਮਤਲਬ ਮਾਰਕੀਟ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ। ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਕੀਤਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ ਦਾ ਇੰਨਾ ਸੱਤਿਆਨਾਸ਼ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ ਕਿ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਉੱਥੇ ਆਪਦਾ ਬੱਚਾ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਦੀ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ ਕਰੂਗਾ। ਮਜਬੂਰੀ ਬਸ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ 'ਚ ਪੜ੍ਹਾਉਣੇ ਪੈਣਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਮਨ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀਆਂ ਫੀਸਾਂ ਲਈ ਜਾਇਓ, ਸਾਡਾ ਹਿੱਸਾ ਦੇਈ ਜਾਇਓ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮਾਰਕੀਟ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇਤੀ, ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਰਕੀਟ ਬਣਾਤੀ, ਸਰਕਾਰੀ ਬੱਸਾਂ ਘਾਟੇ 'ਚ, ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਆਪਦੀਆਂ ਚਲਾ ਲਈਆਂ, ਆਪਦੀਆਂ ਚਲਾ ਕੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਰਕਾਰੀ ਬੱਸ ਦੇ ਇੱਕ ਮਗਰ ਲਾਤੀ, ਇੱਕ ਮੂਹਰੇ ਲਾਤੀ, ਕੌਣ ਚੜ੍ਹਦਾ ਫਿਰ ਸਰਕਾਰੀ 'ਚ? ਜਿਹੜੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਰਾਜਾ ਵਪਾਰੀ, ਉਸ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਜਨਤਾ ਭਿਖਾਰੀ। ਜਦੋਂ ਰਾਜਾ ਹੀ ਵਪਾਰ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਿਆ ਫਿਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਬਚੂਗਾ ਜੀ ਉੱਥੇ? ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਯਕੀਨ ਕੀਤਾ, 1 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਘਰੇ ਟਿਕ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ, ਹਰ ਰੋਜ਼ 2-2, 3-3 ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਹਰ ਰੋਜ਼ 5-5, 7-7 ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਵੀ ਫਾਈਲ ਲੇਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸਾਈਨ ਕਰਨ ਕਰੀਓ, ਕੋਈ ਕਾਨੂੰਨ ਜਾਂ ਕੋਈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸੁੱਖ ਸਹੂਲਤ ਹੈ ਉਹ ਫਾਈਲ 'ਤੇ ਮੇਰੇ ਸਾਈਨ ਕਰਨ ਕਰੀਓ ਖੜੀ ਹੈ, ਇੰਨੇ ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਨਾ, ਇੱਕ ਸਿੰਗਲ ਫਾਈਲ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪੈਂਡਿੰਗ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦਿੰਦੇ। ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਜੋ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬਣਦਾ ਵੀ ਉਹ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਬਿਜਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਘਰ ਦੀ ਅੱਧੀ ਕਮਾਈ ਬਿਜਲੀ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ, 1 ਜੁਲਾਈ ਤੋਂ ਬਿਜਲੀ ਫ੍ਰੀ ਕੀਤੀ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਗਰੀਬ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ। ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿਤਾ ਕਿਲੋ ਵਾਟ ਦੀ ਕੋਈ ਸ਼ਰਤ ਨਹੀਂ, 600 ਯੂਨਿਟ, 600 ਯੂਨਿਟ ਨਾਲ ਕੁਛ ਜਿਹੜੇ ਜਨਰਲ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਵੀ ਬਿੱਲ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ੀਰੋ ਆਉਣ ਲੱਗ ਗਏ, ਤਾਂ 2000-2500 ਬਚ ਗਿਆ। ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਿੱਲ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ MP ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਸੰਗਰੂਰ ਤੋਂ, ਗਰੀਬ ਲੋਕ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਿੱਲ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਸੀ। ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਬਿੱਲ? 2 ਬਲਬ ਨੇ ਜੀ, 2 ਪੱਖੇ ਨੇ। ਬਿੱਲ ਕਿੰਨਾ ਹੈ ਜੀ? 52,712 ਰੁਪਏ। ਇੰਨੇ ਤਾਂ ਜੀ ਕਦੇ ਅਸੀਂ ਪੈਸੇ ਇਕੱਠੇ ਦੇਖੇ ਨਹੀਂ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਪਾਉਂਦੇ ਸੀ ਪੁਰਾਣਾ ਬਕਾਇਆ ਉਹ। ਸੋ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਅਸੀਂ ਕਲੀਅਰ ਕੀਤਾ, ਔਰ ਨਾਲ ਬਿਜਲੀ ਬੋਰਡ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਦੇਣੇ ਨੇ ਇਹ ਦੱਸੋ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਇੰਨੇ ਬਣਦੇ ਨੇ। ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਹੋਇਆ 26 ਸਾਲ 'ਚ ਕਿ ਬਿਜਲੀ ਬੋਰਡ ਦਾ ਸਾਰਾ ਪੈਸਾ ਦੇਤਾ ਜੀ, ਅਸੀਂ 1 ਰੁਪਈਆ ਬਿਜਲੀ ਬੋਰਡ ਦਾ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਾ ਕਿ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਚਲਾਓ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤਨਖਾਹਾਂ ਦਿਓ, ਨਵੀਆਂ ਤਾਰਾਂ ਪਾਓ, ਨਵੇਂ ਟਰਾਂਸਫਾਰਮਰ ਰੱਖੋ, ਨਵੇਂ ਗ੍ਰਿਡ ਬਣਾਓ, ਬਿਜਲੀ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਅਧੂਰੀ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹ ਹੈਗੀ ਪੜ੍ਹਾਈ।
डॉक्टर भीम राव अंबेडकर जी ने कहा सी, देख लो तुसी इन्ने गरीब घर जम्मे, जो स्कूल जाते सी उदो छुआ छात दा ओ सीगा बोलबाला, उन्हूं पर क्लास च नहीं बैठन दिंदे सी, परां बह जांदे सी, फिर वो दूजिआं नूं पुछ के थोड़ा बहुत पढ़ते सी। तो उस तों बाद इंग्लैंड चों एम पी एच डी की, एक अमरीका चों पी एच डी की। तो उन्होंने गल कही डॉक्टर अंबेडकर साहब ने कि जिहड़ी विद्या है, जिहड़ी एजुकेशन है, सिक्ख्या है, वह शेरनी दे दुद्ध वर्गी है, जिहड़ा उहनूं पीऊगा उहनें दहाड़ना ही दहाड़ना है। इस करके असी सरकारी स्कूलों का काया पलट कर रहे हैं। मंत्री साहब बैठे ने, सरकारी स्कूल इन्ने शानदार कर देंगे कि मर्जी थोड़ी होगी बच्चे नू प्राइवेट च पढ़ाना है या सरकारी च पढ़ाना है, पढ़ाई च कोई फर्क नहीं होगा, इन्ने फर्क हो उधर फीस लगू, इधर फीस भी नहीं लगनी। इस बार पंजवीं का रिजल्ट आया, हजे छेवीं सत्तवीं अठवीं दे नतीजे चल रहे ने, एडमिशन किन्ने मंत्री साहब किन्ने वधे ने, 1 लाख अज तक पिछली बार नालों, जब यकीन बनाने की गल होंदी है लोगों का यकीन बनता जाता यार, हाँ स्कूल ठीक करनगे बंदे ये लगे हुए ने, अज तक मैंने मंत्री साहब ने दस्या 4% का वाधा हो गया, जानि कि 2 लाख स्टूडेंट पिछली बार नालों ज़्यादा आए ने सरकारी स्कूलों, सरकारी स्कूलों और ज़्यादा आए ने। तो असं उन्होंने पढ़ावे, असं विश्वास टुट नहीं देंगे मापिया का, भी कहने यार साल खराब कर लिया चलो वापस कितने होर ही लाने। हाँ सो ये पिछली बार तो बंद होने के किनारे हो गए स्कूल। सो इस करके जे नीयत साफ हो कुछ भी हो सकता, फिर रब भी साथ दिंदा जे नीयत साफ हो। पर इन्होंने की लेना सी, इन्होंने आप तो है पढ़े ने पहाड़ा ने स्कूलों, पंजाबी आउंदी नहीं ना, आ जिहड़े अपने वारस बने फिरदे ने, पंजाबी है ही नहीं ना, दून च पंजाबी है ना, सनावर च पंजाबी है ना, किसी डलहौजी के किसी स्कूल च पंजाबी है, ये उत्थे पढ़े ने। जे लै जे पंजाबी पढ़े होंदे फिर 2.5 नूं 2.5 क्यों कहते, आउंदी नहीं। हाँ 2.5 नूं 2.5 कहिंदे ने जो पता ही नहीं, कदे 1 दूनी 2 दूनी 2 दूनी 4 3 दूनी 6 पढ़े ही नहीं, कदे ना पहाड़े पढ़े ने, ना गुणा किया ना, अं आ गए बापू है बाजा बैठा कुर्सी पर बह जा, असी आए थलों, असी आए बोर वाले टोया चो बरोजा ला ला के पटियां नू पख्या दी चैन डोरियां बदल के, आशे ट्रैक्टर के हैंडलों तो बाहां तड़ा के असी उत्थों आए हाँ। हाँ जी 2 बारी टुटी हुई है जी, देख लो बिंगी है वो बैक मार देना जे चक्कर ना बढ़न, टस पहला साढ़े तो ऐ मार इतों कर दें, तुम ऐ करो शर्त ला लो आ कैप्टन अमरिंदर सिंह या सुखबीर बादल टस पुछ के देख लो की होंगी है, टस पता ही नहीं, कदे गए हुण तो पता लगे। आ हुण परमात्मा ने एक मार मारी, बेमौसमी बरसात हो गई, गड़े पै गए उधर, तो बहुत बाब रोड़ा खतरनाक आया फाजिलका वल, गरीबों के घर छत ही उड़ गई। मैं गया, मैं जी 20 दिन पैसे देवे तेरे, 15,000 रुपया किला देवे, 75% तो 100% वाले तो बाकी सारे 6,800 रुपया किला देवे, मैं 20 दिन पैसे दे दें, कहते जी मन मनता नहीं। वो भी सही ने, पहला यकीन टुटे हुए ने जी, दुध का फुकया लस्सी में फूका मारद, मैं जी कोई देख लियो आ 13 अप्रैल 40 करोड़ रुपया जारी किया, कल फिर 30 करोड़ तो बद पैसे जारी किए, हर रोज़ 30-40 करोड़ रुपया उन्होंने खात्या चाई जाता है, फसल हजे खेतों चाहे पैसे खात्या चा गए। जे पैसे देने ही ने तो उदों दो ना जो लोड़ है, जे मलम लाउणी है उदों ही लाओ ना जो जख्म है अल्लाह है, जे जख्म च ही कीड़े पै गए फिर तुम कहदी मलम लाते फिरते हो। गरीबों को कदे नहीं सोचते, 1,20,000 रुपया असी घर ढहण का दिता है, बहुत सारे घर गरीब परिवार 1,20,000 रुपया पहले तो उन्होंने तंबू च रख्या होया उ हूँ उन्हें घर पा के देवे। मैं पता है जी असं आप दिहाड़ियाँ पुछण जाते रहे, साढ़े वह परिवार वांगू ने, वह परिवार बहुत बुरी हालत हजे भी। मैं पिंड जाना जदों
हजे भी वह चाचिया ताइया मेरिया मिलदिया ने इत्थे सिर दे विच इनू दा इनू दे निशान बन गए क्योंकि हर वक्त सिर ते तसला सवेरे गोहे वाला तसला रहिंदा है उस तो बाद चरी दी पंड आ जाती है उस तो बाद लकड़ा वाला जिहड़ा भरी आ जाती है हर वक्त सिर ते इनू रहिंदा है उहदे नाल निशान पै गए जी सिर च अगली पीढ़ी भी आई दिहाड़िया की क्यों कि चर ये वास्ते एको ही तरीका है कोई सरकार गरीबी दूर नहीं कर सकती सिर्फ एको ही चीज़ है उच्च विद्या पढ़ाई सिक्ख्या गरीबों के बच्चे पढ़ा दो बच्चे पढ़ के अफसर बन जाएंगे अपने घर की गरीबी चक देंगे उ चकन गरीबी जी करते गरीबों वाल तो देखते ही नहीं ये तो सबसिडिया देंगे बड़िया अरबपतियों शीशों उत्ते धूड़ा जमिया कंधा झाड़ी जाते हैं गरीबिया बेड़े च रहिंदियां ने सबसिडिया बड़िया शीशों उत्ते धूड़ा जमिया कंधा झाड़ी जाते हैं जिल्दां सांभी जाते हैं वरके पाड़ी जाते हैं जौंदियां दे गल लीरां लमकण कोई पुछदा नहीं मरियां उत्ते तिल्ले जड़ियां चादरां चढ़ी जाते हैं कोई उन्हां दा भी तू ही रब है मैनूं जवाब तां दे जिहड़े दिवाली वाले दिन भी दिहाड़ी जांदे ने गरीब की कदे दिवाली है जी गरीब की कदे दिवाली है जी उहदा जे काम ते जाऊगा तो रोटी पकू नहीं रोटी नहीं पकनी होनी उहदे गरीब का जवाक तो बगाने आतिशबाजियां बगानियां दे पटाखे देख के मन परचा लैंदा सो वीरो यह चीज़ बड़ा दुख दिंदी है कि 75 साल हो गए याद होया नूं हजे आ खड़े हाँ हजे उत्थे ही खड़े हाँ हुण तुरन लगे हैं थोड़ा जिहा तोरा पिया हुण ली तो चाढ़ी है गड्डी पंजाब वाली बड़े बंदे नूं फड़िया भी है अड्डे अड्डे और करप्ट वजीफा खा गए दरख्त खा गए तुसीं देखो आपदी बरादरी के बंदे दे वजीफा खा गए आपदी बरादरी के बच्चों का वजीफा खा गए जी कहिंदे सतघर तो डैन भी छड़ दिंदी है बरादरी तो बख्श देंदे प्री मैट्रिक ते पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप जिहड़ी मिलदी तो पैसा खा गई फिर जंगलात महकमा दे तो सारे ही दरख्त खा गए पहला बढ़न वेले खा गए दरख्त भी इन्ने पैसे एक दरख्त बढ़न दे उहदी थां ते लाउणे सी फिर लाउण चो भी पैसे हमाल है ये तो गल हो गई जंगल च वोटां पईआं कुहाड़ा जित गया जी कुहाड़ा जित गया सब तो वध वोटां उहनूं दरख्तां ने पईआं उह जदों पुछिआ कहिंदे यार थोनूं तां बढ़दा इह जड़ां तों ते तुसीं इहनूं वोटां पईआं ने उह कहिंदे जी की करिए बस इक भुलेखे च वोटां पा बैठे कहिंदे की कहिंदे असीं सोचिआ चल इहदे च हत्था जिहड़ा उह साडी बरादरी दा लक्कड़ दा ਲੈ ਹੱਥੇ ਦੇ ਭੁਲੇਖੇ ਕਹਾੜੇ ਨੂੰ ਵੋਟਾਂ ਪਾ ਬੈਠੇ ਉਹਨੇ ਬੜ ਬੜ ਜੰਗਲ ਉਹ ਮਾਰਿਆ ਜਾ ਕੇ ਐਂ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿਹੜਾ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਵੋਟਾਂ ਲੈਂਦੇ ਆ ਮੁੜ ਕੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਵੱਢਦੇ ਆ ਇੱਕ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਵਾਲਾ ਇੰਡਸਟਰੀ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸੀ ਚਲੋ ਫੜ ਲਿਆ ਪੈਸਿਆਂ ਦੇ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਦੇ ਕੇਸ 'ਚ ਤਲਾਸ਼ੀ ਲਈ ਘਰ ਦੀ ਹੁਣ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰੀ ਦੇ ਘਰ ਤਾਂ ਵਧੀਆ ਸੋਫੇ ਹੋਣਗੇ ਵਧੀਆ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਟੀਵੀ ਬਹੁਤ ਆਲੀਸ਼ਾਨ ਬਾਥਰੂਮ ਬੈਡਰੂਮ ਇਹ ਤਾਂ ਹੋਣਗੇ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋਰ ਮਿਲੀ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਹੈਰਾਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਦੁੱਖ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਘਰੋਂ ਘਰੋਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਮਿਲੇ ਫਿਰ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਪੱਕਾ ਹੀ ਹੈ ਵੀ ਉਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਰਾ ਲੈ ਕੇ ਬਹਿ ਗਿਆ ਸੀ ਉਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਛੱਡੇ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਦੋ ਨੋਟ ਗਿਣਨ ਵਾਲੀਆਂ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਮਿਲੀਆਂ ਜੀ ਘਰਾਂ 'ਚ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਨੋਟ ਗਿਣਨ ਵਾਲੀ ਮਸ਼ੀਨ ਹੈਗੀ ਨੋਟ ਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਪਹਿਲਾਂ 15 ਲੱਖ ਕਿਹਾ ਸੀ ਮੋਦੀ ਨੇ ਵੀ ਆਜੂਗਾ ਹਰੇ ਘਰੇ ਉਦੋਂ ਭਾਅ ਪੂਜਾ ਪੁੱਛਿਆ ਹੀ ਸੀ ਵੀ ਕਿਤੇ ਗਿਣਨੇ ਔਖੇ ਨਾ ਹੋ ਜਾਣ ਉਹ ਮੁੱਕਰ ਗਿਆ ਚਲੋ ਤਾਂ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਲੈਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪਈ ਉਹਨੇ ਤਾਂ 15 ਲੱਖ ਤਾਂ ਕਿਹੜਾ ਦੇਣਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ 2-3 ਹਜ਼ਾਰ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਪਿਆ ਸੀ ਮਾਵਾਂ ਨੇ ਭੈਣਾਂ ਨੇ ਰੱਖਿਆ ਚਲ ਕਿਤੇ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਵੇਲੇ ਕੰਮ ਆਜੂ ਨੋਟਬੰਦੀ 'ਚ ਕਰਕੇ ਉਹ ਵੀ ਕਢਾ ਕੇ ਲੈ ਗਏ
सब तो वध दुख इस गल का कि उन्होंने घर च नोट गिनने वाली मशीन ने। यदा मतलब यह हो गया कि घर इन्ने पैसे लेके आता से हर रोज़ कि उन्होंने टब्बर ने भी कहता भी सातों नहीं गिने जाते मशीन मशून मंगा ला तो हूँ कितने जी जेल च इन्नी जगह च रहा ठीक है जी हूँ हूँ किधर गए सोफे वो आही स्नेहा सारे महापुरुष तुम दिने भाई मोह माया ना पाओ ये किसी के हक ना मारो परमात्मा की दरगाह तो गरीब की हा सीधी है जमा सीधा रास्ता जाता कोई बिंग बने वाई इतने उत्थे अमलों के होंगे ने नवेड़े किसी नहीं तेरी जात आ पैसे खा के किधर जाएंगे गरीबों का पैसा खा के असी की किया नौकरियां देन लगे हुए हैं कोई सिफारिश नहीं चलती नौकरी पेपर दो पेपर की तैयारी कर लो पहला दसांगे भी इन्ने महीने पेपर लवेंगे पेपर चो नंबर आ गए घरों बुला के लियावे भी आ जा तेरी बारी आ गई फलाने महकमे च फिरोजपुर देहाती हलका है उतों का एक दलित परिवार है दलीप सिंह वो साढ़े एम एल ए को गया दो डब्बे लेके मिठाई दे कहना जी मेरी नूह नू भी नौकरी मिल गई सरकारी प्राइमरी टीचर लग गई मेरी नूह नू नौकरी मिल गई सरकारी तो मेरी कुड़ी नू भी नौकरी मिल गई वो नर्स लग गई सरकारी कहते भी मैं किसी एम एल ए को नहीं गया मैं थोड़े को अज आया जी भी एक डब्बा थोड़ा एक भगवंत मान का जी मेरे घर दो नौकरियां हो गई सरकारी वो एम एल ए ने पूछा किसी पैसे पूछते नहीं दते कहना ना जी मैंने तो घरें चिट्ठी आ गई भी आ जाओ भाई तुम्हें पेपर दिता से आ जाओ वो बंदा इन्ना खुश कहना मेरे घर दो नौकरियां हो गई मेरी कुड़ी सरकारी नौकरी तो लग गई हूँ मुंडा भी वधिया मिल जूगा सरकारी नौकरी वाली मिल जूगा कबीलदारी ली तो चढ़ गई वो कहता आने वाले दिनों मैं टैलीविजन वाले कहना बुला लियो जी मैं आपका आटा दाल वाला कार्ड सरकार नूं वापस करके जाऊँगा मेरे घर आटा दाल कमाउण वास्ते दो नौकरियां सरकारी लग गई मैं किसी होर नूं दे दिओ आटा दाल एक पासे तो आ बंदे ने जी भी जिहड़े नौकरियां मिल गईं दो ते आटा दाल वाला कार्ड वापस करन वास्ते कहिंदा मैं करूँगा दूजे पासे अहिजे भी ने बहुत वड्डी आलीशान कोठी है दो मंजिली 911 ते 4 ट्रैक्टर भी खड़े ने कार भी खड़ी है वड्डी पर आटा दाल का कार्ड भी बना रखे इस हुण अमीर कौन होया दस्सो अमीर कौन है इन्हां दोनों च सियाने कहिंदे ढिड दा भुखा रज जांदा नीत दा भुखा नहीं रजदा ये नीतां वाले भुखे सब तो गरीब ने जी ये नीतां दे भुखे ने सारे ये नहीं रजदे कितने घट पैसे इन्हां कोले इन्हां दी कितने आने वाली पीढ़ियां 500 रुपये के नोट की एक बुरकी बना के भी खाण लग जाण तां भी नहीं मुकने कई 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 जन्म फिर फिर नहीं थड़दे ना किसी की मतलब रे रेहड़ियों च भी हिस्सा पा लेंगे ने भी फलानी समोसे वाली रेहड़ी च फलाने का हिस्सा है लोग भी मन लग गए हाँ पा लिया हो पा लिया हो लोग भी नहीं गुस्सा करते हो पा लिया हो उधर दूजे पास भटूरे वाली रेहड़ी भी इन्होंने दबी है कल वो दो रेहड़ियों का एड्रैस होर दे दिंदा आ लीडर की साडे दी ये बन गई इमेज लीडर होंदे है लोगों के संकट वेले काम आन बांह फड़न उन्हां दी लोगों के धियां पुत्तां नूं नौकरियां देन चुल्हिआं दी अग बचाउण उन्हां नूं बिजली पानी तो उन्होंने इलाज वास्ते प्रबंध करना होंगे लीडर यह आपदे इलाज बड़े बड़े महंगे गरीब मरो खपो जाओ जिधर मर किस्मत सो संतराम उदासी बड़े बड़े शायर होए ने साढ़े इलाके तो रायसर पिंड है बरनाले को ठीकरी वाला को इनकलाबी शायर होए ने गरीबों वास्ते लिखा सारी उम्र सरकार ने टॉर्चर बहुत किया उस वेले कहिंदे आ मां धरती मैं कॉलेज दे विच गाउंदा रहा कविता और गा के बहुत कॉलेजां चों मैं गोल्ड मैडल जिते क्योंकि गल्लां ही इहो जिहियां लिखियां होईयां उन्होंने गरीबों बारे मां धरती है तेरी गोद नूं चन्न होर बथेरे तू मगदा रही वे सूरजा कमियां दे वेड़े जिथे तंग ना समझण तंगियां नूं जिथे मिलन अंगूठे संगियां नूं जिथे वाल तरसदे कंगियां नूं नक वगदे अखां चुन्नियां ते दंद करेड़े तू मगदा रही वे सूरजा कमियां दे वेड़े जिथे हार मन ले चावां ने
एक कूंज घेर लई कावां ने धीआं होंके भर दियां आसमान जुडेरे तू मगदा रही बेसूरजा कमियां दे एड्डिया एडिया गल्लां उन्होंने लिखिया जिथे टकियां दी मीरी पीरी है जिथे जमदा ही बंदा सीरी है जिथे करजे हेठ पंजीरी है बापू दे करज दे सूद पुत जमदे जेड़े तू मगदा रही बेसूरजा कमियां दे बेड़े। सो वीरो ये सूरज साहब का सांझा है इन्हों आप जे अमीर ने बड़े बड़े महल पा के गरीब की छा सूरज हिस्से का सूरज भी रोक लिया वो हिस्से दिया धुप भी रोक ली उन्होंने। सो यह सूरज जोड़ा है सच का सूरज जोड़ा वो आप चढ़ा पंजाब सहयोग थोड़ा चाहिए असी हाजिर हाँ मैं हाजिर हाँ मेरी सारी टीम हाजिर है जिथे गलत होए सानू बांह तो फड़ के रोक लियो बड़े बड़े महापुरश बैठे ने मैं ता करके आशीर्वाद लैन आया हौसला बढ़ जाता ये संगत करने बड़े तजर्बेकार लोगों की बजुर्गों की संगत करना थोड़ा आपका तजर्बा बढ़ जाता है तुम शरीरक तौर पर भावें जिन्हें मर्जी साल दे जे किसी संत महापुरश नाल तुसी सत्संग कर ली तुसी दिमागी तौर पर तुसी आपदे उम्र शरीरक तौर नालों वड्डे हो जाने तुहाडे कोल तजर्बा हो जाता। सो चीज़ मैं अज तुहाडे नाल सांझी करना आ कि कोई पैसे की कमी नहीं हुंदी जी जे सरकारां चाहुण कोई खजाना खाली नहीं हुंदा जे सरकारां चाहुण नहीं तो जिहड़ा आउंदा खजाना खाली मैं कहा जिहड़ा ही खाली है खजाना क्योंकि उहनूं पीपा कहो नूं फिर। सो असीं आके हिसाब किताब कीता करजा कुरजा तो बहुत चाढ़ गए पुरखे साढ़े आम तौर पर की हुंदा पुरखे बजुर्ग साढ़े कोई 15 किले जमीन छड के जांदा कोई कोठी छड के जांदा कोई बैंक च पैसे FD करा जांदा आपदे जवाकां दे नां ते वो कहते साढ़े पुरखियों वालों आई है तो मैं जो पुछना पत्रकार पुरखियों वालों की आया मैं कहूँगा जी 3 लाख करोड़ का कर्जा छड़ के गए ने जी साढ़े पुरखे होर कुछ नहीं छड़िया मैं समझ नहीं आती ना कोई हस्पताल बनाया ना यूनिवर्सिटी बनाई ना कॉलेज बनाया ना सड़क बनाई तो फिर 3 लाख करोड़ का कर्जा लै कितने लिया गया किधर हो जदों फिर लभण लगे फिर सानू पता लगे भी कुछ तो पहाड़ियाँ जी पे इन्ह च बहुत पै हजे वो चंडीगढ़ तक लगदिया ना ये उत्थे देखो तुसीं कढ़ा गए जी आने वाले दिनों बहुत कुछ निकलू 9063 एकड़ यानी कि 9100 एकड़ जमीन वड्डे वड्डे रसूखदारा ते राजनीतिक लोगों ने जिहड़ी पंचायतां दी ते फॉरेस्ट ऑफिस की दबी हुई सी वो छड़ा ली असी 9100 एकड़ वो 9100 एकड़ चो 1500 एकड़ फॉरेस्ट की है लगभग 7500 एकड़ पंचायतों की है पंचायतों की तो मतलब की हो 7500 चो 2500 एकड़ दलित परिवारों का हिस्सा क्योंकि तीजे हिस्से का उन्होंने हिस्सा बनता इस कानून मुताबिक तो उन्होंने भी 2500 का ठेका मिले करूगा हूँ ठेका उन्होंने भी मिलेगा। दिल्ली के अरविंद केजरीवाल जी ने सरकारी स्कूल बनाते कौन पढ़ता उत्थे गरीबों के बच्चे इन्ने शानदार स्कूल ने कहते जाके देखो दिल्ली सरकारी स्कूल च इको बेंच ते जज का मुंडा DC का मुंडा तो झुग्गी झोपड़ी वाला रिक्शे वाले का मुंडा इको बेंच से बह के पढ़न लाते केजरीवाल ने इको किताब पहला सानू किताबें ही नहीं मिलदियां सी वो जिहड़ियां अफसर बनाउंदियां ने सानू टीचर ही नहीं मिलते सी वो जिहड़े अफसर बनाउंदे ने हुण असीं टीचरां नूं भी ट्रेन कर रहे हैं सिंगापुर भेज के उन्हां दी ट्रेनिंग दवा के इत्थे आके पढ़ावण उह इत्थे आके आपदे नाल दे टीचरां नूं भी दसण कि आह तरीके आ गए नवें नवें दुनिया च। सो तरीके बदलने पैणगे समय दा हाणी बनना पऊगा आ सोच लै के थोड़े विच खड़े हां नहीं तां अज दे जमाने तुहानू पता ही है भाई नूं भाई मारी जांदा हर रोज खबरां पढ़दे हां लालच बहुत वध गया जमीनां दे झगड़े छोटे छोटे पानी पिछे लड़ पे बोर पिछे लड़ पे मतलब बाली ज़्यादा मटीरियलिस्टिक हो गए वस्तु पदार्थवादी हो गए पर जिहड़ा तुसी नेरी च दीवा जगा रखिया महापुरशां ने यही दीवा जिहदे करके चली जांदा है कि भाई ना ऐ ना करो 1% 2% तां असर हुंदे हो। सो थोड़ी जिहड़ी मानवता प्रति जिहड़ी सोच है वो जिवें कहिंदे वी किसे ना किसे बलद दे सिंग ते धरती खड़ी है ना फिर कोई ना कोई तां है इत्थे जिहड़ा पुन्न करन वाला जिन्हां करके चली जांदा सिस्टम नहीं इन्हां ने तां कख नहीं छड्डिया सी आपदे पुत भतीजे चाचे ताए जीजे साले सारे ला रखे सीगे लुटते हुण वो बंद हो गई उन्हां दी ते हुण मैनू गालां कढ़न लग गए बस बस उन्हां नूं ये नहीं हैगा कि
फलानी पार्टी क्यों जीती, उन्होंने ये है कि आम घर का मुंडा मुख्यमंत्री वाली कुर्सी से क्यों बह गया, इतने साढ़े धियां पुत बहे होंगे, बस आप पंगा उन्होंने बस। एक उन्होंने ये है, मैंने तो सारा पता है, सरकार भी चलानी आँदी है, ग्रांटा भी देनिया आदियां ने, पैसे भी जितों लियाने ने लियाने आते हैं, टैक्स भी इकट्ठा करना आता, तो लोगों से वो टैक्स लाना भी आता, ये तो फिर हम छड़ना नहीं है। मैं क्या जी, मैं नहीं, मैंने तो लोगों ने बिठाया, जिदे लोगों का मेरा पेन जोड़ा लोगों के हक चलनों हट गया, मैनू भी ला देंगे, ये कड़ा मैं कोई ठेका ले लिया उसका कुर्सी का, यदा लोगों का जी, पब्लिक है, लोगों ने मेरे से यकीन करके देखा भी देखते, भला ये करता है, जे यकीन चार साल अगले चार साल होर पैने यकीन बनूंगा तो तुम दोबारे पा दोगे, नहीं तो कड़ा कोई हिस्टरी कराई है भाई, जो मर्जी जिधर मर्जी हो जाओ, लोकतंत्र है। सो पर इन्ना क्या मैनू कि मैं रोज़ ये पता करता रहना कि कित्थे लुट हो रही है, गरीब का पैसा कित्थे लुटिया जा रहा है, जब पहला लुटिया वो फिर हिसाब करांगे आपां, वो तो नहीं छड्डदे असीं जी, उन्हां नूं लख कही जाणा ऐ करदे वो करदे, असीं जिन्हें पैसा लुटिया उन्हें छड्डना नहीं, वो पैसा ब्याज समेत वापस लैके लोगों की लाना है, थोड़े की लाना है, असीं कोई माफिया बनाउणा है, असीं कोई कोई आपदे भूआ दे मुंडे जां मासी दे मुंडिआं नूं कोई ओह करन दिंदा, आम परिवार चों आए हां, लोगों से पैसा लगेगा, वह लगी भी जाता है। सो यही गल मैं थोड़े न करना आया, क्योंकि आपने की किया ना, आपू पता ही नहीं लगन दिता भी कदों अपन जेबा कट गए, थोड़े टैक्स का पैसा है जी जोड़ा साढ़े को खजाने आता, तुम कहो भगवंत मान कि गल करता, अभी तो कहीं टैक्स दिता ही नहीं, ल मैं दसदा तुम कदों टैक्स दें, तड़की उठते हो तो मावा भैन चाह धर ने अमृत वेले पत्ती पाने टैक्स, चाह पत्ती टैक्स है, खंड पाने टैक्स, दुध पाने टैक्स, उस तो बाद आटा गुंदे आटे ते टैक्स है, वो तो बाद कोई दाल दाल धर ली दाल ते टैक्स है जी, वो तो बाद मोटरसाइकिल स्टार्ट किया निकले थोड़ा जहा इधर पेट्रोल ते डीजल ते टैक्स है जी, मोबाइल फोन किया किसी नू टैक्स है जी, आउंदे हुए सब्जियां लिया होर घर दा हल्दी लून मिर्च लिया टैक्स है जी, रात नू रोटी खा के टैक्स, पखे थले आके मंजे ते बह के सौण वेले थोड़ा जा कहने हो शुक्र है हुण कोई टैक्स नहीं, ना गलत फहमी चो तां पखा चली जांदा है टैक्स है, तुसीं तां 24 घंटे टैक्स दे जांदे हो जी, फिर खजाने किवें खाली हो जांदे ने जी। एक पिंड दे विच मझां चोरी होण लग गईआं, हैगा भी अपना ये एरिया गुजर बरादरी ज़्यादा इधर बलाचौर वाले पासे, लवेरियां चोरी होने लग गई, एक दिन की होया दो मझां चोरी हो गई रातों रात, एक दिन एक माई चोरी हो गई, अगले दिन फिर एक चोरी हो गई, उस पिंड च किते कोई साधु महात्मा बैठा सी डेरे ते, लोग कट्ठे होकर उहदे कोले गए, बाबा जी महापुरशो तीजा नेत्र खोलो सानू थोड़ा जिहा दसो, साढ़े तो मझां चोरी होने लग गई, यह सारा पिंड खाली हो जूगा, दसो सानू थोड़ा जिहा की करिए किवें फड़ीए चोरां नू, तां साधु महात्मा ने एक मंत्र दिता कहिंदा ऐ करो एक चादर लै लिओ चारे कन्नियां फड़ के चार जाने खड़ जाण तां हां करके गुरुद्वारे च अनाउंसमेंट कर दो, उहदे थल्लों दी चादर दे थल्लों दी सारे पिंड नू लंघा दो, जदों ही जिहड़ा मझां चोरी करन वाला चादर दे थल्लों दी लंघिया उत्थे धड़म देने डिग पूगा, उहदी मर जूगा, गुरुद्वारा साहिब च अनाउंसमेंट करके चार बंदिआं ने चादर फड़ के खड़ गए लंघी गए, बच्चे लंघ गए, बुढ़िया लंघ गई, कुड़ियां लंघ गई, मुंडे लंघ गए, बजुर्ग लंघ गए, सारा पिंड लंघ गया जी चादर के थलों, कोई नहीं मरिया जी, वो फिर बाबे को गए, बाबा जी कहते आह की दस्या तो सारा पिंड लंघाता, जिहड़े रिश्तेदारियों गए हुए थे वो भी चक लेंदे ट्रैक्टर ट्रालियां भेज के भी कोई रह ना गया हो, मरिया तो कोई है नहीं। तो साधु महात्मा जी ने पूछा चादर किनू किनू फड़ाई सी, वो कहते फलाना फलाना फलाना, कहते फिर मझां चोरी करन चोरां तो तुसीं चादर फड़ा रखी है, चोर लभी जांदे आप दे चो तुसीं चोर आप दे चो भाली जांदे, आही अपने मुल्क दा हाल है,
चादर चोरों नूं फड़ा रखी है, चोर आपदे आप चो फड़ी जाने भी कौन है। जो चादर इमानदार बंदे दे हत्थ आ गई ना, फिर यह मुल्क जिहड़ा है वह नंबर वन मुल्क बनूगा। गरीबी भी चकी जाऊगी, पढ़ाई भी होगी, रोजगार भी मिलेंगे। सो मैं तो यही अरदास करता हूँ। अज भी मैं गुरु रविदास जी के दर पर आया, जिन्हां ने मानवता का संदेश दिता, जिन्होंने हर एक अन्न मिलने का संदेश दिता, भी कोई भुखा ना सौवे, कोई ढिडो भुखा ना सौवे, सबनों अन्न मिले, सारे प्रसन्न रहन, इस संदेश ने गुरु साहब। सो इस करके मैं तो यही अरदास करदा कि परमात्मा बल बख्शे, बुद्धि बख्शे, कि साडा जिहड़ा जिम्मेवारी है उन्हूं निभाउण वास्ते कोई गलती ना होवे, लोकां दे कम आईए, दुआवां लईए लोकां दीआं, उन्हां दुआवां दी कोई दुनिया की करंसी च कीमत नहीं हैगी। मैं अन्ना ते तिलकण रस्ता, मैं अन्ना ते तिलकण रस्ता, देवे कौन संभाला, धक्के देवन वाले बहुते, एक तू हाथ पकड़न वाला। सो परमात्मा हैगा हाथ पकड़न वाला, वो तिलकण रस्त्या ते भी तिलकण नहीं दिंदा, भावें धक्के दे नाल जिन्ने मर्जी होण। मेरे वल्लों यही अरदास है पंजाब लई, पंजाब च अमन शांति बनी रहे, पंजाब दे लोक तरक्की करन, घरां चों गरीबियां चक्किए, घरां च खुशियां खेड़े आउण, तंदरुस्तियां होण, और तुहानू जिहड़ा लाइन च लग के वोटां पाईआं तुसीं, वह लाइन च लग के एक बारी तुसीं बटन जिहड़ा दबिया, असीं इह कहिंदे सी जिहड़ा बटन दबोंगे, साडे वाले बटन दबोंगे, तां ਤੁਹਾਡਾ ਸਮਝ ਲਓ ਤਰੱਕੀ ਵਾਲਾ ਬਟਨ ਦੱਬ ਲਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਜਵਾਕਾਂ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਚਮਕਾਉਣ ਵਾਲਾ ਬਟਨ ਦੱਬ ਲਿਆ। ਇਹ ਗੱਲ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਸਾਬਤ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹਾਂ, ਭਾਰਤ ਹੈ ਵਾਂਗ ਮੁੰਦਰੀ ਵਿੱਚ ਨਗ ਪੰਜਾਬ ਦਾ। ਸੋ ਨਗ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਹੁਣ ਚਮਕਾਉਣਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਰੰਗਲੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਝਲਕ ਥੋੜ੍ਹੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਉਣ ਲੱਗ ਗਈ। ਇੱਕ ਸਾਲ ਹੀ ਹੋਇਆ ਹਜੇ, ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਦੇਖਿਓ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹੀ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹੜਾ ਗਿੱਧੇ ਭੰਗੜੇ ਔਰ ਇਹੀ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹੜਾ ਖੁਸ਼, ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਨੰਬਰ ਵਨ ਸੂਬਾ ਬਣੂਗਾ। ਇਹ ਮੇਰੀ ਤਮੰਨਾ ਵੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਵੀ ਰਹੂਗੀ। ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ, ਸਤਿਕਾਰ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਮੈਨੂੰ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਲੋਕੋਂ ਕੋ ਅਕਸਰ ਕਹਿਤੇ ਸੁਣਾ ਹੈ ਜਿੰਦਾ ਰਹੇ ਤੋ ਫਿਰ ਮਿਲੇਂਗੇ, ਲੋਕੋਂ ਕੋ ਅਕਸਰ ਕਹਿਤੇ ਸੁਣਾ ਹੈ ਜਿੰਦਾ ਰਹੇ ਤੋ ਫਿਰ ਮਿਲੇਂਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਦਿਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਮਿਲਤੇ ਰਹੇ ਤੋ ਜਿੰਦਾ ਰਹੇਂਗੇ। ਸੋ ਮਿਲਦੇ ਰਹਾਂਗੇ, ਜਿੱਥੇ ਬੁਲਾਉਂਗੇ ਆਉਂਦੇ ਰਹਾਂਗੇ ਅਸੀਂ। ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਤੁਹਾਡਾ ਗਰਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਣ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਤੰਦਰੁਸਤ ਰਹੋ, ਤਰੱਕੀਆਂ ਕਰੋ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਔਰ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਵਿਦਾਸ ਜੀ ਔਰ ਡਾਕਟਰ ਅੰਬੇਦਕਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਕੱਲ੍ਹ ਜਨਮ ਦਿਨ ਸੀ, ਵਿਸਾਖੀ, ਸੋ ਇਹ ਸਾਡੇ ਤਿਉਹਾਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਦਵਾਨ ਹੋਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਨਮ ਦਿਨ ਮਨਾਉਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਹੈ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਉਣ ਸਾਰ ਹੀ ਔਡਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਦਫ਼ਤਰ 'ਚ ਮੇਰੀ ਫੋਟੋ ਨਹੀਂ ਲੱਗੂਗੀ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਫੋਟੋ ਲੱਗਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ, ਫੋਟੋ ਲੱਗੂਗੀ ਤਾਂ ਬਾਬਾ ਭੀਮ ਰਾਓ ਅੰਬੇਦਕਰ ਦੀ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਦੀ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਦਫ਼ਤਰ 'ਚ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੋਚ ਨੂੰ ਪ੍ਰਣਾਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ।